वाह, मुझे इतने सारे कुरकुरे मेरे लिए लाए हो? नहीं। हाँ, आप ही के लिए है। मैं खा सकती हूँ? जरूर खा सकती, पर इसके लिए एक चैलेंज है। मुझे कुरकुरे के लिए हर चैलेंज आपका मंजूर है। क्या चैलेंज है? मंजूर है, तो चलो अपने सेटअप पर मैं बताती हूँ क्या चैलेंज है। पूछे ये कैसा सेटअप है? यही तो हमारा चैलेंज है। आपको मिलेंगे 2 मिनट। 2 मिनट में इसे खाकर खत्म करना है आपको। हाँ, अगर आप हार जाती हैं तो आपको खाने पड़ेंगे ये भिंडी और ये है चिली सॉस। ये क्या है? अगर आप जीत जाती हैं तो आपको मिलेंगे एक कुरकुरे के पैकेट। ओके, मुझे कुरकुरे खाने, चिप्स और कुरकुरे खाने के लिए कोई भी चैलेंज मंजूर है आप। तो स्टार्ट करें? डन। तो ये हमारा टाइमर, अभी से करेंगे ऑन। स्टार्ट। जल्दी, कितना टाइम बचा है? 1 मिनट 14 सेकेंड। मजा आ रहा है? 43 सेकेंड। बेटा, तुमसे ना हो पाएगा। जल्दी जल्दी, नहीं तो भिंडी खाने के लिए तैयार रहिएगा। 23 सेकेंड। 21, 19, 18। नहीं खाइए खाइए जल्दी, इतनी जल्दी हार मान गए। 11, 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1। लो, आप तो हार गए। अब पड़ेगी कुछ। टाइमर को ऑफ कर दीजिए। चैलेंज हम हार चुके हैं उनकी पुच्ची से, और हमारी पुच्ची ने हमें पनिशमेंट दिया है ये चिली सॉस और भिंडी खाने का। तो जितनी खुशी से खा रहे थे चिप्स, उसी खुशी से खाइए। पता नहीं इसका टेस्ट कैसा लगेगा। कैसा लगा? भिंडी जैसा लगेगा और चिली सॉस जैसा लगेगा। कुछ भी तो नहीं करना पुच्ची खाने का। खाना तो पड़ेगा। सच में कसम मन नहीं कर रहा मेरा इसे खाने का। कैसा दिख रहा है ये? सच में पूरी खानी पड़ेगी भिंडी तो पूरी खानी पड़ेगी। मजा आया? और करेंगे चैलेंज? आपके पास नहीं आएंगे आपके पास। क्या खिलाते रहते हैं? तो पहले चिप्स भी तो खाए आप। मुझे लगा मैं खा जाऊंगी सब। तो इसे भी खा जाइए, सब खा जाएंगे तो। बस थोड़ी सी बचा है अब। बाकी इसका टेस्ट बड़ा गंदा लग रहा है। शाबाश बेटा। तो आज की वीडियो आपको चैलेंज वाली कैसी लगी? अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो
उसे लाइक करें एंड शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं हमें। और ये बारे में भी बता सकते हैं कि हम और किस टाइप के चैलेंज कर सकते हैं। तो वीडियो को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।